हेलो फ्रेंड्स, कुकिंग तड़का बाय समीना में आपका स्वागत है। तो कैसे हैं आप सब। आज हम बनाने वाले हैं आलू मेथी की सब्ज़ी। सर्दियां आ गई हैं, हरी सब्जियां बहुत अच्छी अच्छी आ रही हैं और सबको खानी चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। कढ़ाई में ऑयल लिया है हमने, ये गर्म हो चुका है और इसमें थोड़ा सा हींग डालेंगे, 1 चम्मच ज़ीरा, लाल मिर्च साबुत, इनको अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और अब आलू जो काट कर रखे थे इनको फ्राई कर लेंगे। 4 से 5 मिनट तक इनको फ्राई करेंगे। थोड़ी सी हल्दी डालेंगे इसमें, आधा चम्मच धनिया, नमक अपने टेस्ट के हिसाब से डालेंगे। अच्छे से मिक्स करके इसको फ्राई करते जाएंगे। और 1 चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट, 2 चम्मच हरी मिर्च हमने मोटी मोटी पीस कर रखी थी। मिर्च नमक अपने हिसाब से डालिए। कुछ लोग तेज़ खाते हैं, कुछ कम खाते हैं। इसको फ्राई करने के बाद हमने मेथी को धोकर अच्छे से काट कर रखा हुआ था, वो डाल देंगे। इसको हमने थोड़ी देर तक रख दिया था ताकि इसका सारा पानी निचड़ जाए, क्योंकि इसमें से बहुत सारा पानी निकलता है हरी सब्जियों में से। और अब इसको अच्छे से मिक्स करेंगे और इसको पकाते रहेंगे चला चला कर, बीच बीच में इसको अच्छे से पकाएंगे। तो देखिए सब्ज़ी पक चुकी है, सारा पानी इसका खुश्क हो गया है, आलू भी गल गए हैं। मेथी में इतनी अच्छी खुशबू आती है, इतनी दूर तक जाती है पड़ोस में। तो चलिए हमारी मेथी पक चुकी है, इसमें डिश आउट कर लेते हैं। तो आपको आज की रेसिपी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं कल एक नई रेसिपी के साथ। थैंक यू फॉर वॉचिंग।